कफ एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है। ये कोई डिजीज नहीं है, नॉट ए डिजीज, ये एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है। इसमें क्या होता है कि ये जो फॉरेन पार्टिकल्स है, ये फॉरेन पार्टिकल्स लंग्स में और जब थ्रोट में जाता है तो थ्रोट में कीमो रिसेप्टर होता है और लंग्स में स्ट्रेच रिसेप्टर होता है। ये दोनों रिसेप्टर स्टिमुलेट होता है और स्टिमुलेट होता है तब जाकर कफ होता है। तो कफ एक रिफ्लेक्स है। रिफ्लेक्स इसलिए होता है ताकि ये जो फॉरेन पार्टिकल्स है ये बाहर निकल सके, तो लंग्स में और इस थ्रोट में, ट्रेकिया में आकर डिपॉजिट होता है। अगर कोई भी खांसी, मतलब खांसी है, अगर कफ है तो 3 हफ्ता से कम कम का है, मतलब कि लेस देन 3 वीक्स है तो इसको बोलेंगे एक्यूट कफ, और मोर देन 3 वीक्स या 4 वीक्स होगा तब इसको बोलेंगे क्रोनिक कफ।